गाइस अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका होस्ट, आपका दोस्त सईद खान, आपके अपने चैनल इसके ट्रैवलिंग में। तो वेलकम बैक टू माय चैनल। काफ़ी दिनों बाद मुलाकात हो रही है। तो आज है 12 जून 2021। गर्मी बहुत ज़्यादा हो गई है, बहुत ही ज़्यादा। यकीन करें कि गाड़ी के एसी भी काम नहीं कर रहा जी। तो इस वक्त मैं लाहौर में हूँ और मैं आपको ऑरेंज ट्रेन का सफ़र कराऊँगा। और इस वक्त मैं जा रहा हूँ ऑरेंज ट्रेन की साइड पे। तो मैं एयरपोर्ट के पास से गुजर रहा हूँ। तो अभी मैं जा रहा हूँ ऑरेंज ट्रेन वाली साइड पे। उससे पहले मैंने अपने इस कैमरा के लिए एक स्टिक लेनी है। तो उस स्टिक लेके उसके बाद फिर चलते हैं ऑरेंज ट्रेन वाली साइड पे। इसका जो पहला स्टेशन है उसका जो रिंग रोड के करीब है, जो रिंग रोड के साथ है, उसका नाम है गुजरवाड़ा स्टेशन। यानी कि अगर आप एयरपोर्ट से आ रहे हैं या आप कहीं जा रहे हैं कि इस साइड पे आके आप गाड़ी पार्क करें, तो गुजरवाड़ा स्टेशन जो है उसके साथ ही पार्किंग है। मेरे ख्याल में वो गाड़ी का, छोटी कार का लेते हैं 70 रुपीज़। आप वहाँ बाइक भी खड़ी कर सकते हैं, कार भी खड़ी कर सकते हैं। वहाँ खड़ी करके साथ ही स्टेशन है, आप वहाँ जा सकते हैं। मैंने आपको जो तस्वीर दिखाई है उसमें आप इस टिकट को खुद भी ख़रीद सकते हैं, काउंटर से भी ख़रीद सकते हैं। आप इसका कार्ड भी बनवा सकते हैं। अगर अपना कार्ड स्वाइप करके भी जा सकते हैं। इसके मंथली पैकेज भी होते हैं, वो भी आप ले सकते हैं। इसका जो रिंग रोड के साथ एयरपोर्ट के पास स्टेशन है वो गुजरवाड़ा स्टेशन है, और दूसरी साइड पर जो लास्ट स्टेशन है वो ठोकर न्याज़ बेग का है, और उसके साथ अगला अली टाउन है। यानी कि ये दो इसके लास्ट स्टेशन है। उसके अलावा जो मेन बड़ा दरमियान में स्टेशन आता है वो है अनारकली स्टेशन। तो अनारकली स्टेशन का उसमें ये ख़ासियत है कि वहाँ पे एक तो बहुत बड़ा स्टेशन है। दूसरा ये कि अनारकली स्टेशन में और जो मेट्रो बस है वो वहाँ पे क्रॉस करती है। यानी कि ये आपस में इनका जंक्शन है। तो अगर आपने मतलब है कि अगर आपने मेट्रो पकड़नी है तो आप यहाँ से ऑरेंज ट्रेन में जाके अनारकली स्टेशन पे उतर जाएं। साथ ही मेट्रो बस का स्टेशन है, आप वहाँ से मेट्रो की टिकट लेके मेट्रो में कहीं भी जा सकते हैं। तो अगर आपने गजू मत्ता साइड पे या शादारा वाली साइड पे जाना है तो यहाँ से आप इजीली जा सकते हैं। तो अगर आप कहीं बाहर से आ रहे हैं, लाहौर कहीं बाहर से आ रहे हैं, तो आपको जो इसका लगेगा, जो आपको करीबी लगे, मिसाल के तौर पे आप आते हैं न्याजी बस में, या आप फैसल मूवर्स में आते हैं, या आप स्काईवेज में आते हैं, तो उनका जो है उसके साथ जो स्टेशन लगता है वो यतीम खाना चौक है। यतीम खाना चौक के साथ जो इसका स्टेशन लगता है वहाँ से आप ऑरेंज ट्रेन पकड़ के कहीं भी जा सकते हैं। तो अगर आपने जाना है ठोकर न्याज़ बेग वाली साइड पे तो आप उस साइड पे भी जा सकते हैं, और अगर आपने ये गुजरवाड़ा साइड पे एयरपोर्ट साइड पे आना है तो यहाँ आ सकते हैं। तो अगर आपने मिसाल के तौर पे कहीं और जाना है तो आप जस्ट सिंपल वहाँ से मेट्रो ट्रेन में बैठे अनारकली स्टेशन उतर जाएँ, और वहाँ से अगर आपने गज्जू मता जाना है तो वहाँ से उतरें, वहाँ से मेट्रो पकड़ें और मेट्रो में आप गज्जू मता स्टेशन चले जाएँ। तो इट्स क्वाइट सिंपल।
ऑरेंज ट्रेन का जो टिकट है वो 40 रुपये का है। तो उसका ये है कि उसकी भी टाइमिंग है, यानी कि अगर आपने ऑरेंज ट्रेन का टिकट ख़रीदा है तो वो 60 मिनट का होता है। ऑरेंज ट्रेन एक कोने से दूसरे कोने में, यानी ठोकर न्याज बेग से गुजरवाड़ा तक 50 मिनट लगाती है, यानी 10 मिनट उन्होंने आपको एक्स्ट्रा दिए हैं। अगर आपने बीच में कहीं उतरना है तो उतर सकते हैं। अगर आपको 60 मिनट से ज़्यादा हो गया आपका टिकट एक्सपायर हो जाएगा, आपको दोबारा टिकट लेना पड़ेगा। उसके अलावा अगर आप वन साइड टिकट आपने लिया है तो अगर आप उसी से वापस आते हैं आप आ सकते हो, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि एक तो आपका टाइम उसका ज़्यादा हो जाएगा, दूसरा ये है कि आपका वन वे टिकट होगा, यानी अगर आप गुजरवाड़ा साइड से टिकट ख़रीदते हैं तो ये टिकट आपका वन वे है, यानी कि इधर से आप ठोकर न्याज बेग वाली साइड पे जा सकते हैं, लेकिन आप उस पर वापस नहीं आ सकते। अगर आप आ भी जाएंगे जब यहाँ स्टेशन से आउट होंगे तो वो आपका आउट नहीं होने देंगे, आपका टिकट एक्सपायर हो चुका होगा, आपको दोबारा उधर ही पे करना पड़ेगा 40 रुपीज़, उसके बाद ही आप आउट हो सकते हैं। ट्रेन के अंदर वैसे हर स्टेशन का लिखा होता है कि आपने कौन से स्टेशन पे उतरना है, कहाँ उतरना है। आप इजीली किसी भी स्टेशन पे उतर सकते हैं, जो बार बार अनाउंसमेंट भी हो रही है, इंग्लिश में भी हो रही होती है, उर्दू में भी हो रही होती है। उसके अलावा इसमें जो LED लगे हुए हैं ग्रीन, वो LED भी आपको बताती हैं कि यार आपने कहाँ उतरना है, ये कौन सा स्टेशन आने वाला है मज़ीद आगे, या आप अभी कौन से स्टेशन पे हैं, हर चीज़ का आपको प्रॉपरली बताया जा सकता है। उसके बावजूद भी अगर आपको समझ नहीं आ रही तो आप किसी से पूछ सकते हैं, वहाँ पे स्टेशन पे काफ़ी अमला होता है, सिक्योरिटी होती है, आप किसी से भी पूछ सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम हो आपको तो आप उसकी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। उसके अलावा इन्फॉर्मेशन डेस्क है, यहाँ पे आप लाहौर के बारे में हर किस्म की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। मिसाल के तौर पे आपने लाहौर में कहीं उतरना है, कौन से स्टेशन पे जाना है, आपको कोई प्रॉब्लम है, आपको किसी एरिया में जाना है, आपको समझ नहीं आ रही, आप उनका इन्फॉर्मेशन डेस्क पे जाएं, वहाँ उनको बताएं कि जी मैंने फ़लाँ एरिया में जाना है, तो वो आपको गाइड करेंगे कि आपने कौन से स्टेशन में आपको उतरना चाहिए और कौन से स्टेशन से आपको फ़लाँ चीज़ या फ़लाँ बस पकड़नी चाहिए। जी, तो कैसी लगी आपको आज की वीडियो? अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें अगर आप अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बन जाएं।